आपके भी ईयरफ़ोन में समस्या है, एक साइड सुनाई देता है, एक साइड कम सुनाई देता है और एक गाना सुनने में एक साइड ज़्यादा सुनाई देता है, एक कम सुनाई देता है। इसका समाधान आज मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आ जाना है आपको सेटिंग पे। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा स्पेशल फंक्शन में, उसमें क्लिक करना है। इसके बाद आ जाना है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद सबसे नीचे आ जाना है ऑडियो एडजस्टमेंट में। उसके बाद आपको मिलेगा मोनो ऑडियो, जिसके कारण जैसे ईयरफोन में एक साइड कम सुनाई देता है, एक साइड ज़्यादा सुनाई देता है, तो इसके कारण है। इसको मैं अब इसको सेंटर पे ला दूँगा, थोड़ा आने में दिक्कत हो रही है। ये आ गया है बीच में। ऐसे करके आप अपना इसको एडजस्टमेंट करके सही कर सकते हैं। और चैनल अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक